एक टीवी वाले ने हमसे कुछ दिन पहले पूछा कि एक बार आप बिना टिकट पकड़े गए हो ट्रेन में। हमने कहा बात तो तुमने सही सुनी कि हम एक बार बिना टिकट के ट्रेन में पकड़े गए हैं, पर जिस टीटी ने पकड़ा था उसी से 1100 रुपया लेकर उतरे थे। जिसने पकड़ा था उसी से 1100 लेकर, और भगवान की कृपा तब सिद्धि हमारे पास आ चुकी थी। और जैसे ही ट्रेन में चढ़े, अब वो बाकिया ऐसा है कि हमारी एक बार जेब कट गई मथुरा में। महाराज जी को हमने बताया था, लोग हमसे पूछ रहे कि वो क्या बाकिया। एक बार हमारी जेब कट गई मथुरा में जंक्शन पर, हमारी कट गई। उस वक्त हनुमान जी छोटे से लेकर हम चलते थे, अब कट गई तो कट गई, जेब ही तो 1300 रुपया गए।